नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू स्टडी पॉइंट। मैं उस्ताद शुक्ला। दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो यूपी में एएसआई की टाइपिंग होने वाली है। आपको कैसे टाइपिंग करना चाहिए कि आप एग्जाम में जो है 15 मिनट में आप जो है काफ़ी अच्छा जो है टाइपिंग कर पाएंगे। देखिए, स्पीड आपको 30 लानी है, तो इंग्लिश में स्पीड आप 30 कैसे लाएंगे आसानी से? बिल्कुल आसानी से ला पाएंगे। तो देखिए, हम यहाँ पर आज जो है सोनी टाइपिंग ट्यूटर जो है आपका सोनी टाइपिंग पे जो है आप आज हम टाइपिंग करने वाले हैं और आपको हम लाइव टाइपिंग यहाँ पर करके दिखाने वाले हैं। देखिए, 30 स्पीड लाना कोई बड़ी बात नहीं है और एग्ज़ाम में आप ये बात समझ लीजिए कि बिल्कुल डिफ़िकल्ट वर्ड नहीं आते हैं। तो देखिए, इसमें पहले आपको क्या कर लेना है, यहाँ पर जो है जो बैक स्पेस है वो आपको लिमिटेड कर लेना है। ऊपर जो सेटिंग लिखा हुआ है बैक स्पेस लिमिटेड का मतलब कि जब आप स्पेस दे देंगे उसके बाद जो है आप वापस बैक स्पेस नहीं दबा पाएंगे। एग्ज़ाम में आपका वर्ड हाईलाइट होगा, इसलिए हमने यहाँ पर जो है वर्ड को हाईलाइट कर दिया है। आप वर्ड हाईलाइट ऑन कर दीजिएगा। इसके अलावा अगर आप जो चाहें तो यहाँ पर जो है बोल्ड लिखा हुआ है, बोल्ड करके आप कर सकते हैं। और यहाँ पर जो साइज़ है उसको आप जो है फ़ॉन्ट साइज़ छोटा या बड़ा कर सकते हैं जितना आपको सही लगे। तो इसमें हमने आपको थोड़ा सा फ़ॉन्ट साइज़ बड़ा कर दिया ताकि आपको आसानी से दिख सके। तो देखिए, यहाँ पर हम आज जो है 15 मिनट टाइपिंग आपको करके दिखाने वाले हैं। और देखिए, बिल्कुल धीरे धीरे हम टाइपिंग करेंगे ताकि एक्यूरेसी जो आपकी मेंटेन रहे और स्पीड जो है आपकी बिल्कुल जो है अच्छी आएगी। ये बात आप ध्यान से देखिएगा। तो आइए पहले हम टाइपिंग शुरू करते हैं, आप लगातार देखिएगा और 15 मिनट बाद जो है यहाँ पर हम आपको लाइव जो है टाइपिंग करके दिखाने वाले हैं और देखते हैं कि स्पीड कितनी आती है, एक्यूरेसी कितनी आती है और उसके बाद आपको टाइपिंग में क्या जो है सुधार करना चाहिए ताकि आप जो है टाइपिंग क्वालिफाई हो जाए। देखिए, मैंने कई एग्जाम में टाइपिंग क्वालिफाई किया है, इसलिए मैं आपको टाइपिंग करके दिखाने वाला हूँ। तो आइए बिल्कुल धीरे धीरे स्टार्ट करेंगे। स्टार्टिंग जो है बिल्कुल आराम से करना चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, मैं यहाँ पर एकदम आराम से अभी टाइपिंग कर रहा हूँ। आप देखिएगा स्पीड कितनी आती है।
तो दोस्तों देखिए यहाँ पर टाइपिंग पूरा हो गया है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ पर नेट स्पीड देखिए मैंने 15 मिनट टाइपिंग यहाँ पर किया है और टोटल वर्ड कितने टाइप हुए हैं 679 और करेक्ट वर्ड कितने टाइप हुए हैं 634। इसमें से 45 वर्ड गलत हो गए, लेकिन अगर आप और धीरे धीरे करेंगे तो आपकी गलती जो है कम से कम होगी। देखिए आपको केवल 15 मिनट में 500 वर्ड टाइप करना है और यहाँ पर 634 हो गए हैं, काफ़ी जो सही रहेगा। अब देखिए यहाँ पर जो पहला मेथड दिया हुआ है कि 5 कैरेक्टर जो है एक की स्ट्रोक अगर माने, यानी कि 5 कैरेक्टर को अगर हम एक वर्ड माने तो यहाँ पर नेट स्पीड कितनी आ रही है 44 वर्ड प्रति मिनट। और यहाँ पर हम ग्रॉस स्पीड देखें, देखिए जो आपका UPASI है उसमें आपकी ग्रॉस स्पीड ही काउंट की जाएगी। तो ग्रॉस स्पीड आप यहाँ पर देख सकते हैं कि 48 वर्ड पर मिनट यहाँ पर जो है ग्रॉस स्पीड आई है 48 वर्ड पर मिनट। अगर हम यहाँ पर एक्यूरेसी देखें तो 93.37 आई है। देखिए एक्यूरेसी जो है आपकी 98-99 तक पहुँच सकती है। मैंने थोड़ा सा जो है बीच में गलती कर दिया, फिर भी आपको केवल 85% एक्यूरेसी लाना है, तो ये एक्यूरेसी काफ़ी है। अगर हम यहाँ पर देखें सेकंड मेथड जो होता है कि अगर एक लेटर को जो है अगर हम स्पेस से डिवाइड करें, यानी कि ग्रुप ऑफ लेटर सेपरेटेड बाय स्पेस, अगर उसको हम एक वर्ड माने तो यहाँ पे 42 वर्ड पर मिनट आ रहा है। तो देखिए आपको स्पीड केवल 30 लानी है। अगर आप धीरे धीरे भी टाइपिंग करेंगे और एक्यूरेसी पर अगर ध्यान देंगे आप तो आपकी 40 वर्ड पर मिनट जो है 35 वर्ड पर मिनट आसानी से तो देखिए यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो हमने यहाँ पर टाइप किया था पैसेज अ ग्रेट कंपनी वेयर गो टू हिम, तो ये वाला देखिए पूरा पैसेज मैंने यहाँ पर टाइप किया हुआ है, आप देख भी सकते हैं। तो देखिए आप ऐसे ही लगातार प्रैक्टिस करिए, धीरे धीरे जो है आप अगर टाइपिंग करेंगे एक्यूरेसी मेंटेन भी रखेंगे तो जो है आपकी टाइपिंग स्पीड जो है काफ़ी अच्छी आएगी और आप जरूर जो है टाइपिंग क्वालिफाई कर लेंगे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए। यदि कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो आप जरूर पूछिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।